I'm from India. Namaste. Kaisi ho? Do you know about India? Any Bollywood actor? Your favorite? Who? You've been there. Oh, you've been to India? When? Bangalore. Not Bangalore. I'm from Delhi, by the way. Really? Yeah, I'm from Delhi. Delhi is Delhi. Hello, nice to see you again. Are you going inside the Zylo? Are you going inside Zylo? Yeah. Is it fees or is free? Is it free entry or is like some charge? You need to pay. And to pay? Like how much is it? $700. Single entry. So nice to meet you. From Uganda. What's your name? Miguel. How old are you? 35. 35? Yes. But you're looking like 15. 15. Mabuti naman. I'm from India. Oh, namaste. Namaste. Kaisi ho? Namaste. Kaisi ho, you know? How are you? Kumusta ka? Do you know about India? Any Bollywood actor? Your favorite? Who? You've been there. Oh, you've been to India? When? Bangalore. Not Bangla Road. Bangla Road is in Thailand. And Bangladesh. You gotta be kidding me. Why are you laughing? Why are you laughing? What happened? Why? What happened? So, about Bangalore. It's nice. It's nice? Did you like the nightlife there in Bangalore? You also went to India? Yes. Oh, she also went with you? I go in Delhi. Oh, you've been to Delhi? Yeah. Nice to meet you. I'm from Delhi, by the way. Really? Yeah, I'm from Delhi. Delhi is Delhi. Hey, yaar, ye kya kar rahi hai, bhai? Hila ke dikha rahi hai Delhi. I'm going to Delhi in India. So you mean to say? I'm saying near, you know, Libertad? Near Bangla? Where is Bangla? Yeah, Bangla. It's not that far. It's maybe 5 kilometers from here. You know, we're Baklaran. Yeah, we can do Baklaran. No, I'm staying in Baklaran. Near Baklaran, not Baklaran. You know, Baklaran. I know Baklaran Church. Baklaran. Baklaran. I know, it's okay. What is this? What is Delton? Sorry, live your life. Yeah. No, so yeah, like you said to me, you are in India. You are big. No. The girls are very funny. So you said to me like you've been to India, right? So do you like Indian food? Yes. Mac of Mac is. Sorry, Mac of Mac is? Yeah. And that's only Indian guy. Indian boy. No, I'm talking about food, not the guy. You cannot yeah. eat the guy, you know? No, I'm not for Indian guy. I'm just KFC only. Sorry? I tried the proper KFC. On the bowl. You know, onion boy. Oh, yeah. That is a Golgappe, you mean? Yeah, Golgappe. You're also very good. Yeah, Golgappe. That's pretty good. What food do you like about India? I like tete. Huh? I like tete. Tita? Tete. You know tete? I don't know. This. Oh my god, you gotta be kidding me. You are very makulit. Makulit means naughty. ओके थैंक यू वेरी मच. तो भाई यार ये मतलब थे तो मतलब लेडी बॉय लेकिन काफ़ी फ्रेंडली थे, काफ़ी ज़रा माकूलित थे, इधर उधर मेरे को हाथ लगा रहे थे, वो सब तो मैं दिखा नहीं पाया.
उसको भी क्या दिखा के करूँगा यार। लेकिन हाँ एक मैं चीज़ मतलब बोल सकता हूँ कि ये थाईलैंड की तरह मतलब वहाँ पे कई बार मतलब भड़क जाते हैं लोग, तो यहाँ पे इतना वो नहीं है, यहाँ पे मतलब फ्रेंडली कल्चर ही है आप सब। तो बाकी मैं आपको बताता हूँ भाई, नाइट लाइफ यहाँ पे भी ज़बरदस्त है लेकिन थोड़ी कम ही स्ट्रीट है यहाँ पे। बाकी दूसरी जगह जो है मलाटे, मलाटे वहाँ मैं गया नहीं, वहाँ पे जाऊँगा तो मैं आपको दिखाऊँगा डेफिनेटली। वो जगह भी मतलब काफ़ी अच्छी है। अभी मैं आपको यहाँ का जो आसपास का एरिया वो दिखाया, तो पीछे क्लब्स वगैरह भी हैं लेकिन एक बात यहाँ पर को थोड़ी ठीक नहीं लगी, जो क्लब है यहाँ पे जो बड़ा फेमस क्लब है मेरे जो पीछे क्लब आप देख रहे हो, इस क्लब का नाम है ज़ाइलो। यहाँ पर कितनी लंबी लाइन लगी पड़ी है, लेकिन भाई यहाँ पे एंट्री फीस है यार 700-800 पैसों की, और कभी कभी वीकेंड्स वगैरह पे यहाँ पे 1500 पैसों तक की एंट्री ले जाती है। तो पता है मतलब 800 पैसों को मतलब 1200 रुपये हो गया, 1500 पैसों को मतलब 2200 सिर्फ एंट्री करने के लिए, मतलब अंदर कोई ड्रिंक व्रिंक फ्री नहीं है। और थाईलैंड में क्या होता है मतलब पुकेट वगैरह में या बैंकॉक वगैरह में भी वो खाउसन रोड पे आप उससे 300 baht मतलब वो लेते हैं एंट्री करने के लिए, बट उसके साथ एक ड्रिंक फ्री होती है, अंदर जाके आप ड्रिंक मतलब वो कर सकते हैं, एक बियर या कुछ भी 300 baht या 200 baht वाला जो भी है उसके साथ मतलब ड्रिंक फ्री होती है। लेकिन यहाँ पे कोई भी ड्रिंक फ्री नहीं है और इतना एक्सपेंसिव है, तो यहाँ पे देख लेना भाई। बाकी ये जो एरिया है BGC, ये वन ऑफ द बेस्ट एरिया है मनीला के अंदर नाइट लाइफ इन्जॉय करने के लिए, अगर आपको नॉर्मल नाइट लाइफ इन्जॉय करनी है मतलब, और अगर आपको रेड लाइट वाला एरिया में जाना है तो मैंने आपको पहले दिखाया था वाला एंजलस नहीं, यहाँ पे क्या कहते हैं तो मकाती में जो मतलब पॉपुलेशन का एरिया बुर्गो स्ट्रीट का, वो मैंने आपको पहले दिखाया था। नाइट लाइफ अगर आपको दूसरे टाइप की मतलब रेड लाइट एरिया का देखना है तो वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा भाई। मैं आपको बाकी दिखाता हूँ आगे का मतलब कैसा है, बने रहिएगा भाई। तो भाई आपने देखा है यार यहाँ के नाइट लाइफ मतलब वो कैसी होती है। अब मैंने आपको क्लब्स के अंदर जाके इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि मैं जा सकता हूँ क्लब्स के अंदर, लेकिन अंदर जाते ही मतलब म्यूजिक का इशू हो जाएगा। पहले मैं एक दो बार इन क्लब्स के अंदर गया था, सबसे पहली बात तो एंट्री फीस बहुत ज़्यादा है, और किसी क्लब्स के अंदर यहाँ पे अगर एंट्री फीस नहीं है, जैसे कि पीछे की साइड दो तीन मतलब क्लब है मैंने बात की थी वहाँ पे, तो वहाँ पे एंट्री फीस नहीं है लेकिन आपको टेबल मतलब लेनी पड़ती है, मतलब वो मैंडेटरी है। आप मतलब अंदर जाके आपको टेबल मतलब वो लेनी पड़ेगी, ड्रिंक्स वगैरह मतलब वो लेनी पड़ेगी, तो वही वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाएगा। और अंदर क्लब है, क्लब के अंदर का सीन मैं आपको थाईलैंड का दिखाई चुका हूँ यार, उससे ऊपर तो नहीं है मतलब यार क्लब का सीन, लेकिन फिर भी काफ़ी सही है। यहाँ पे जो बाहर का सीन है वो मैं आपको अभी और दिखाता हूँ यार, यहाँ पे बाहर का सीन काफ़ी सही है, यहाँ पे फ्रेंडली होते हैं लोग, लेकिन इतने ज़्यादा लोग नहीं है यार। मैं ये कहूँगा कि जिन लोगों ने पुकेट की नाइट लाइफ देखी हुई है मतलब बैंकॉक की जो मतलब हाउसन रोड वाली है वो नाइट लाइफ देखी हुई है, उसके मुकाबले में ये नाइट लाइफ इतनी वो नहीं है। लेकिन फिर भी अगर मनीला की कंपेयर करें, फिलीपींस से कंपेयर करें, और फिलीपींस में मैं काफ़ी जगह घूमा उन सब जगहों का हम कंपेयर करें, तो ये नाइट लाइफ काफ़ी अच्छी लगी मुझे, काफ़ी एलीट लगी, काफ़ी मतलब एक्सपेंसिव मतलब कह सकते हो आप, ये एरिया काफ़ी एक्सपेंसिव है एज़ कम्पेयर टू मतलब वो नॉर्मल एंजलस सिटी की जो नाइट लाइफ है वो तो मतलब रेड लाइट वगैरह होती है, लेकिन आपको नॉर्मल नाइट लाइफ अगर इन्जॉय करनी है तो आप यहाँ पे पक्का आ सकते हो। अभी थोड़ा आगे का दिखाता हूँ आपको मैं महल यार, देखना इस टाइम रात के 12:30 बज चुके हैं, मतलब ऐसे टाइम यहाँ पे 12:30 बज चुके हैं। यहाँ पे सारे जो रेस्टोरेंट वगैरह मुझे लग रहा है चाइनीज़ रेस्टोरेंट भी है काफ़ी, यहाँ पे कोरियन भी काफ़ी ज़रा इन्फ्लुएंस है, यहाँ पे कोरिया का भी काफ़ी ज़रा इन्फ्लुएंस है इस जगह पे। और अभी भी देखना आप सामने से काफ़ी लोग निकल रहे हैं बाहर से, बाहर क्लब से, here.